अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक-ठाक होंगे। तो मैं हाज़िर हूँ एक नए ब्लॉग के साथ। तो आज मैं जो है फ्रिज साफ़ कर रही हूँ क्योंकि रमज़ान आने वाला है, तो ये सारे काम फिर रमज़ान में इंसान नहीं कर सकता। तो फ्रिज की सफाई हो गई। फिर मैंने मसालों के डब्बे जो हैं वो भी धो लिए और फिर उसके बाद हम हफ्ता बाज़ार से ले गए, वहाँ पे सब्ज़ी वगैरह ली और मेरा रोज़ा था, मैंने समोसे और पकोड़े वगैरह ले लिए और फिर उसके बाद मैंने बाकी की साफ़ सफाई करके और इन सारी चीज़ों को धूप लगवाई। धूप जो है वो इंसानी ज़िंदगी के लिए बहुत ज़रूरी चीज़ है और फिर बाकी जो है मैंने सारा जो है काम कंप्लीट किया।
उम्मीद है कि आप लोगों को मेरा आज का ये ब्लॉग पसंद आया होगा। तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें और अपना ढेर सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।